ये है रॉयल इनफील्ड यानी बुलेट, जिसकी रॉयल लुक और इसकी दमदार सवारी से आज भी लोग पागल हो जाते हैं। आज तक इस बाइक का मुकाबला करने वाला कोई बाइक नहीं बनी। एक दौर ऐसा भी था कि बुलेट की 1 साल की बिक्री केवल 2000 रह गई थी, लेकिन आज भारत में बुलेट मोटरसाइकिल लेने के लिए 6 महीने पहले ही बुकिंग करानी पड़ती है। रॉयल एनफील्ड बुलेट 350 में 350 सीसी एयर कोल्ड इंजन दिया गया है।